हेलो दोस्तों, मैं संजय कुमार गुप्ता। इस वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आप इस हीट सिंक को निकालना नहीं जानते हैं, यानी कि इस एल्युमिनियम प्लेट को निकालना नहीं जानते हैं, तो आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं। मैं अब इस हीट सिंक प्लेट को फिर से इसमें लगा दूंगा और आपको मैं इस एलईडी बल्ब का वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा कि इसमें वोल्टेज मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। देखिए, ये है सीरीज टेस्ट लैंप बोर्ड। अगर आप इस तरह का बोर्ड बनाना चाहते हैं तो आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं। तो आपको करना क्या है, एलईडी बल्ब को सीरीज टेस्ट लैंप बोर्ड से ही चेक करना है या सीरीज लैंप से चेक करना है। तो देखिए, इसे चेक करने के लिए इस हीट सिंक को निकालना नहीं है, इसे इसमें लगा ही रहने देना है और इसे इस प्रकार का होल्डर लेकर, वायर लगा हुआ होल्डर लेकर इसे, यानी कि इस एलईडी बल्ब को सीरीज लाइन देना है और इसे मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि इस एलईडी बल्ब में वोल्टेज मिल रहा है या नहीं। तो इसके लिए क्या करना है कि इसे यहाँ पर 200 का रेंज में, डीसी 200 का रेंज में सेट कर देना है। देखिए, इस प्रकार से। और इस एलईडी बल्ब को चेक करना है कि इसमें वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं। तो इसके लिए देखिए, इधर पॉजिटिव है, यहाँ देखिए पॉजिटिव है और यहाँ देखिए नेगेटिव है। तो पॉजिटिव नेगेटिव देखकर ही चेक करना है मल्टीमीटर से। तो मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। देखिए, इसमें कोई वोल्टेज नहीं बता रहा है, यानी कि एलईडी बल्ब का सर्किट खराब है। तो इसके सर्किट को बनाना पड़ेगा। तो सर्किट बनाने के लिए सबसे पहले सर्किट को निकालना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पर जो ये सोल्डर देख रहे हैं, ये दोनों सोल्डर को छुड़ा लेना है। तो ये सर्किट आपका आराम से निकल जाएगा। देखिए, मैंने इसका सर्किट निकाल दिया है और ये है एमओवी। अगर एमओवी कभी भी खराब होता है तो ये रेजिस्टेंस हमेशा कट जाता है, इस बात को याद रखिएगा। अब मैं इस एमओवी को निकाल दूंगा। मैं इस जगह पे नया एमओवी नहीं लगाऊंगा, इस एमओवी को निकाल कर बाहर ही कर दूंगा। अगर इस एमओवी को निकाल के बाहर भी कर देंगे तो ये सर्किट काम करेगा। ये हाई वोल्टेज प्रोटेक्शन के लिए दिया जाता है। आप चाहें तो नया एमओवी लगा सकते हैं। अगर आप एलईडी बल्ब का सर्किट बनाते हैं और आपको समझ में नहीं आता है कि कहाँ से शुरू करें, तो सबसे पहले आप एमओवी को ही चेक करें। एमओवी अगर शॉर्ट बताता है तो ये जो रेजिस्टेंस देख रहे हैं, ये रेजिस्टेंस 68 ओम्स का है। ये रेजिस्टेंस आपको हमेशा एमओवी के ख़राब होने से ये भी ख़राब हो जाता है, इस बात को याद रखिएगा। देखिए, ये एमओवी फटा हुआ है। बहुत से कंडीशन में एमओवी फटा हुआ नहीं रहता है, वो शॉर्ट कर जाता है। ये देखिए, इस एमओवी का नंबर है। तो अलग अलग एलईडी बल्ब में अलग अलग कलर का भी एमओवी आपको देखने को मिलेगा, अलग अलग नंबर का एमओवी देखने को मिलेगा। तो सभी का काम एक ही है। अब मैं इस रेजिस्टेंस के जगह पर 47 ओम्स का रेजिस्टेंस लगाऊंगा, क्योंकि मेरे पास अभी 68 ओम्स का रेजिस्टेंस नहीं है। तो मैं 47 ओम्स का ही रेजिस्टेंस लगाऊंगा। आप चाहें तो 22 ओम्स से लेकर 68 ओम्स के बीच कोई भी रेजिस्टेंस लगा दें इस सर्किट में, तो ये सर्किट काम करेगा। अब देखिए,
इस 68 ओम्स के रेजिस्टेंस के जगह पर मैं 47 ओम्स का रेजिस्टेंस लगा रहा हूँ। देखिए मैंने ये रेजिस्टेंस निकाल दिए हैं। अब मैं इसके जगह पर 47 ओम्स का रेजिस्टेंस लगाऊंगा। देखिए ये है 47 ओम्स का रेजिस्टेंस। अब इस रेजिस्टेंस का जो एक्स्ट्रा वायर है उसे काट देना है। देखिए मैंने ये रेजिस्टेंस लगा दिए हैं। अब मैं इसे फिट कर दूंगा। जिस प्रकार ये फिट था उसी प्रकार इसे फिट कर दूंगा। देखिए इस तरह से इसे अंदर की ओर डाल देना है। और क्या करना है, देखिए इधर शोल्डर वायर लगा देना है अच्छी तरह से। जिस प्रकार से इस पर शोल्डर वायर लगा हुआ था उसी प्रकार से लगा देना है। देखिए मैंने इसमें शोल्डर वायर लगा दिए हैं। अब यहाँ पर वोल्टेज चेक करना है। इस जगह पर देखिए तो इसे DC 200 का रेंज में सेट कर लेना है और वोल्टेज चेक करना है। देखिए इसमें कितना वोल्टेज बता रहा है। देखिए इसमें 100 से अधिक वोल्टेज बता रहा है। इसका मतलब ये बिल्कुल ओके हो गया है। अब आपको इस हीट सिंक प्लेट को लगाने से पहले आपको देखना होगा कि पॉजिटिव कहाँ है, नेगेटिव कहाँ है। और इस सर्किट में जो 2 पिन निकला हुआ है इसका भी नेगेटिव पॉजिटिव देखना है। दोनों को अच्छी तरह से देख लेना है, प्लेट को भी या सर्किट में भी जो पिन निकला हुआ है ये नेगेटिव पॉजिटिव का। इसे अच्छी तरह से देखकर, यहाँ भी अच्छी तरह से देखकर मिलाकर ही लगाना है, उल्टा नहीं लगाना है। देखिए इसके अंदर चला जाएगा ये दोनों पिन। नेगेटिव और पॉजिटिव देखकर ही इस पिन को इसमें लगाना है इस प्रकार से। देखिए ये LED बल्ब बिल्कुल ओके हो गया है। अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपने LED बल्ब को बना सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे वीडियो को शेयर करें
और जिन दोस्तों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब तो एक ही बार करना है, बार बार तो करना है नहीं।